नीलकंठ पक्षी कैसे होते हैं? नीलकंठ पक्षी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इस पक्षी के सर और पंख का रंग नीला होता है और गले का रंग हल्का भूरा होता है। नीलकंठ पक्षी की चोंच काली तथा आवाज़ कठोर और कर्कश होती है। ये पक्षी पर्वतीय क्षेत्रों में निवास करते हैं। ये पक्षी कीड़े मकोड़े और बीज खाते हैं। भारत के कुछ राज्यों आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, उड़ीसा का राज्य पक्षी नीलकंठ है। नीलकंठ पक्षी को इंडियन रोलर भी कहते हैं।